Yesterday in the end I was talking about the topics. Now see, broadly in the CRPC you can divide it into three components apart from the other smaller topics. The main part portion of the CRPC, it is pre-trial. Trial and post-trial. Pre-trial, trial and post-trial, main component of CRPC. Apart from that, you have got many other provisions like maintenance, security for peace and good behavior, maintenance of public tranquility, and such topics are also there. Maintenance is a very important topic. But the main component of CRPC is are these three areas. Now basically pre-trial, trial and post-trial means what? Say, suppose an offence is committed. Suppose an offence is committed. So ultimately after the offence, the accused has to be found out and he has to be subjected to trial. Trial means recording of evidences against the accused and recording of evidences for the accused. Whatever evidences the prosecution has gathered against the accused, that will be proved by the prosecution, and whatever evidences the accused has in his defense, so that will be proved by the defense, by the accused. So that is what is called trial, and that is where your Evidence Act comes into picture. So trial stage pe the whole of the Evidence Act will come into picture. How to prove the evidences, how to disprove the evidences, what evidences are allowed, what evidences are not allowed, who has the burden of proving the evidences, etc., etc. So all that will come into picture at the stage of trial. Once the trial has been conducted, after that there are certain things which can be done. Now suppose the accused has been convicted, then an appeal can be filed against the conviction. Suppose the accused has been granted a particular sentence, so an appeal can be filed against the sentence. Similarly, in the trial, there are some orders passed. So against the orders, there may be a revision filed. Orders ke khilaf ya to appeal file karoge ya revision file karoge. Agar judgment ho gaya hai, to against the judgment you will go in appeal. If the accused has finally been convicted, appeal wagera ho gaya, everything is said and done, an accused is finally convicted, or maybe the trial court has convicted the accused and there is no appeal filed against the conviction. So this conviction, after the conviction obviously the court will pass some sentence, no? Jab accused ko court convict karega, so it will pass some sentence, so that sentence has to be executed. The sentence has to be executed. It may be death sentence, it may be life imprisonment, it may be 3 years, 10 years, etc. imprisonment. So that has to be executed. So there are provisions in the CRPC regarding the execution of the punishment. So ye jo pura area hai, particularly appeal and execution, and to an extent revision also, these will be called post-trial. Post-trial means what will happen after the trial. So basically in the CRPC, when an offence has been committed, the accused has to be subjected to trial, and in the trial the evidences will be proved by the prosecution as well as by the defence. The evidences will be proved by the prosecution as well as by the defence. So that is broadly, that is broadly what you understand by trial, and that is where the Evidence Act comes into picture, proving the guilt of the accused and the accused proving that he is innocent. So that is the trial process. There are various methods of trial which we have to discuss, and then after the trial what all things can be done. There will be execution of the sentence, of the punishment. There will be appeal filed.
There may be revision filed. Revision may be filed during the continuance of trial also against the orders. If appeal is not allowed, then revision can be filed. So, ये जो आपका है, this is trial stage and this is post-trial stage. From the exam point of view, these are important, no doubts. And trial is rather more important than post-trial. Post-trial पे आपको ज़्यादातर prelims में questions आएंगे. हालांकि it is not to say कि mains में नहीं पूछ सकते, but trial में they can ask you questions in the mains as well. ठीक? Court of session trial को summarize करो. The difference between court of session trial and warrant trial on police report, difference between warrant trial and summary trial, or warrant trial and summons trial. So various methods of trial, they can ask you questions on plea bargaining, क्योंकि plea bargaining भी apply करता है. So plea bargaining पे भी सवाल पूछ सकते हैं. So there are many things which will fall under the topic trial, which I will be giving you after a while. And there will be many things which will fall under post-trial. But the most important aspect for CRPC is pre-trial. The most important aspect for your for CRPC, for your exams as well, it is pre-trial. Offense has been committed and you have to take the matter to the stage of trial. Offense has been committed and the prosecution has to take the matter to the stage of trial. So in order to take the matter to the stage of trial, there are certain proceedings that will be conducted. Proceedings related to collection of evidences. Proceedings related to collection of evidences. So gathering of evidences, usse related, plus proceedings related to safeguarding the society, safeguarding the victim. For that the accused can be arrested and kept in custody. तो ये जो पूरा प्री ट्रायल स्टेज है आपका, जिसमें इन्वेस्टिगेशन आएगा, लॉजिंग ऑफ एफआईआर एंड इन्वेस्टिगेशन, ये सारे टॉपिक्स अभी आपको बताऊंगा मैं ब्रेक करके. अभी आई एम जस्ट ट्राइंग टू टेल यू व्हाट इज प्री ट्रायल, ट्रायल एंड पोस्ट ट्रायल. सो ब्रॉडली आई एम ट्राइंग टू टेल यू. सो अब ऑफेंस कमिट हुआ, एन एफआईआर कैन बी फाइल्ड. एफआईआर के बाद इन्वेस्टिगेशन विल बी डन. आफ्टर दैट पुलिस रिपोर्ट विल बी फाइल्ड. Police report ke baad the magistrate can take cognizance on the police report. After the cognizance, the magistrate will issue process, means issue warrant or summons against the accused, then hand over the documents to him and go on to frame the charges. Once the charge has been framed, so it is after the framing of charge that the trial starts. Okay? Or maybe the offence has been committed and after the offence, there is no FIR, rather a complaint has been filed. So upon the complaint, the magistrate will take up the complaint proceedings. After that, he may dismiss the complaint. If he finds that there is no substance in the complaint, he can dismiss the complaint, or he can instead, if he finds that there is substance in the complaint, he can issue process. After issuing process, the means he will issue summons or warrant against the accused. The accused will appear before the magistrate. The documents which the prosecution has gathered, those documents will be given to the accused, and after that charge framing. And after charge framing, the trial will start. At times the magistrate can, there is no FIR, there is no complaint, the magistrate can, upon information, take cognizance directly. And upon information, after taking cognizance, the magistrate can right away issue process. मजिस्ट्रेट ने खुद कॉग्निजेंस ले लिया और खुद कॉग्निजेंस लेकर सीधा वारंट या समन इशू कर दिया. अक्यूज आया मजिस्ट्रेट के पास, उसको डॉक्यूमेंट देने के बाद, एंड देन द चार्ज फ्रेमिंग एंड देन द ट्रायल विल स्टार्ट. तो ये जो पूरा मैकेनिज्म है, इन्वेस्टिगेशन, कंप्लेंट, इशूइंग प्रोसेस, द प्रोसेस ऑफ फ्रेमिंग द चार्ज, ये सारा मैकेनिज्म, कॉग्निजेंस, उसी प्रोसेस में देर इज अरेस्ट, इन दैट प्रोसेस ओनली देर मे बी सर्च एंड सीजर. सो दिस एंटायर मैकेनिज्म इज कॉल्ड प्री ट्रायल मैकेनिज्म. एंड देर मे बी द प्रोविजन ऑफ बेल. इन्वेस्टिगेशन के बीच में भी बेल ले सकते हो, ट्रायल के बीच में भी बेल ले सकते हो, ट्रायल के बाद अपील में गए वहाँ भी बेल ले सकते हो. ठीक. सो दिस बेल विल बी रनिंग थ्रू एंड थ्रू. वो इन्वेस्टिगेशन प्री ट्रायल स्टेज पर भी बेल मिल सकता है, ट्रायल में भी मिल सकता है, पोस्ट ट्रायल में भी मिल सकता है. सो दिस बेल एज अ टॉपिक विल बी रनिंग थ्रू एंड थ्रू. सो
That is what is pre-trial. Investigation, complaint, cognizance, issue of process, the process of framing the charge. The charge ek bar frame ho gaya. The moment charge framing is complete, so you will go for plea of guilt. And that is where the trial starts. So charge framing ka process, trial ke pehle ka process hai. But charge jaise hi frame ho gaya, you will say the trial has commenced. So this entire thing, so that way CRPC, it is very interesting. CRPC is very, very interesting and not, I think, not as complicated as CPC. But CPC se to aasani hai CRPC. Tum log ka kuch bet laga tha kya aapas mein? CPC, CRPC ko leke? Nahi. CPC se to CRPC aasan in the sense ki CPC is very broad, very vast. CRPC is comparatively less vast. But ek si dhyan rakhiyega, tum jo usko ishara kar rahi thi to main bata deta hu, ek si dhyan rakhiyega ki CRPC mein phansne ke zyada chances hote hain, kyunki CRPC is very dynamic. Usme kafi supreme court judgments aate rehte hain, there are changes in the approach. CPC bhi dynamic hai, but not as much as you have the CRPC. So the technicality of CRPC is not about the topics. Topics are simple. I'll not say very simple, but somewhat. Bahut sare topics hain jo bahut complicated hain CRPC mein bhi. Aap akela 167 utha lo na. 167 khatam karne ka man hi nahi karega. Itni cheeze hain iske andar. Aap 162 CRPC utha lo. So that is so in depth. So anyways, so I told you that the whole of CRPC, apart from the other peripheral topics, mainly can be divided into pre-trial, post-trial, sorry, trial and post-trial. Common sense pe socho aap. Think like a layman. Trial is the main stage, where the guilt of the accused has to be established. Trial is the main stage where the guilt of the accused has to be established, whether he is guilty or not. Uske baad post-trial is the, broadly you can say, the remedial aspect. Ki agar guilty prove ho gaya hai, to remedy can be taken in appeal. Agar acquit ho gaya hai, the state can go in appeal to get him convicted through the appellate court. Plus, it relates to the execution aspect. Whatever be the punishment, that has to be executed. So that is what? Post-trial. So that is simple. Isme koi complication nahi hai. Trial may be as such, there is not much of a complication from the exam point of view. But if you look at trial, so in itself, trial is a very, very detailed and complicated stage. खास करके ट्रायल को अगर आप एविडेंस से कनेक्ट करोगे, इफ़ यू कनेक्ट ट्रायल विथ एविडेंस, सो दैट बिकम्स अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड थिंग. ठीक, सो यू हैव टू लुक एट ट्रायल फ्रॉम द एग्जाम पर्सपेक्टिव. यू हैव टू गो इन डेप्थ, बट देयर हैज़ टू बी लाइन दैट वी विल हैव टू ड्रॉ वेयर वी हैव टू स्टॉप आर एक्सप्लोरेशन. तो एक पॉइंट ऑफ टाइम पे वी विल हैव टू स्टॉप. But again, it is quite interesting also. Main jo aapka area hai na, that is pre-trial. Yaad rakhiyega, when you become a magistrate, to trial ki baat to baad mein aayegi. Pehle to aapko applications aayenge aapke paas, bail application aayega, cognizance ke liye aapke paas application aayega, remand application aayega. So these are rather the more common areas which will come before you. And therefore, this becomes rather more important for you, and this is rather more complicated also. Okay? So pre-trial kya hua? Ab chuki humko trial karna hai, since we have to conduct the trial, so pre-trial is kind of preparation. Pre-trial is a kind of preparation for the trial. Tayari. Tayari kaise karoge? By collecting the evidences. By collecting the evidences, the prosecution will, suppose the FIR was lodged, the prosecution will go for investigation. Investigation ke baad the prosecution will, the
पुलिस विल फाइल द रिपोर्ट. अब रिपोर्ट या तो चार्ज वो चालान के फॉर्म में होगा, चार्ज व्हाट यू कॉल दैट चार्जशीट के फॉर्म में होगा, या फिर क्लोजर रिपोर्ट के फॉर्म में होगा. क्लोजर रिपोर्ट मीन्स कि नहीं, इसने कोई ऑफेंस नहीं किया है. चार्जशीट मीन्स यस, ही हैज़ कमिटेड सो एंड सो ऑफेंसेस. सो उसके बाद द स्टेज ऑफ टेकिंग कॉग्निजेंस एंड देन इशूइंग ऑफ प्रोसेस एंड ऑल दैट विल स्टार्ट. सो दैट इज़ वन लाइन. अभी डायग्राम बना के आपको दिखाऊंगा पूरा. दैट इज़ वन लाइन ऑफ एक्शन एट द प्री ट्रायल स्टेज. दूसरा लाइन ऑफ एक्शन हो सकता है दैट अ कंप्लेंट हैज़ बीन फाइल्ड बिफोर द मजिस्ट्रेट डायरेक्टली, एंड द मजिस्ट्रेट अपॉन द कंप्लेंट टेक्स अप द कंप्लेंट प्रोसीडिंग्स एंड आफ्टर दैट ही गोज फॉर इशूइंग प्रोसेस. सो दैट कैन बी अनदर मेथड ऑफ मूविंग टूवर्ड्स ट्रायल. थर्ड मेथड कैन बी ना तो FIR हुआ है ना ही कंप्लेंट हुआ है. मजिस्ट्रेट को कहीं से जानकारी मिली, इट कैन बी थ्रू द न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स ऑल्सो. ही गेट्स द इंफॉर्मेशन थ्रू सम ऑथेंटिक सोर्स एंड ही हिमसेल्फ डायरेक्टली टेक्स कॉग्निजेंस अगेंस्ट द अक्यूज्ड एंड गोज फॉर इशूइंग प्रोसेस. सो दिस इंटायर थिंग आई विल डू द फ्लो डायग्राम हियर आफ्टर अ वाइल. आपको बताऊंगा कैसे ब्रेकअप होता है CRPC का. सो आई होप सम आइडिया यू हैव गॉट अबाउट प्री ट्रायल, ट्रायल एंड पोस्ट ट्रायल. एंड वंस आई डू द ब्रेकअप देन यू विल बी नोइंग बेटर. सो दिस इज वॉट इज द CRPC. उसके अलावा यू हैव गॉट टॉपिक्स लाइक मेंटेनेंस. आई टोल्ड यू यू हैव गॉट टॉपिक्स लाइक मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ट्रैंक्विलिटी. यू हैव गॉट द टॉपिक लाइक सिक्योरिटी फॉर पीस एंड बिहेवियर, पीस एंड गुड बिहेवियर. और एक और है वो 149 वाला एरिया क्या है, 149 150 देखना. 152 एक्सेट्रा. प्रिवेंटिव एक्शन ऑफ पुलिस, दैट इज द प्रिवेंटिव एक्शन ऑफ पुलिस. तो पूरे CRPC को अगर देखोगे ना, तो इफ आई ब्रेक अप द CRPC यू विल फाइंड कि कुछ तो डिक्लेरेटरी प्रोविजन्स है. डिक्लेरेटरी इन द सेंस कि शुरू वाले प्रोविजन्स जिसमें मैजिस्ट्रेट के बारे में है, हायरार्की ऑफ कोर्ट्स के बारे में है, इस तरह की चीज़ें. सेक्शन 3 ऑनवर्ड्स आप देखोगे तो यू विल फाइंड कि सेक्शन 3 ऑनवर्ड्स टिल सेक्शन 39 एटसेट्रा, यू विल फाइंड दैट इट इज़ मोर अबाउट पब्लिक प्रोसिक्यूटर, कोर्ट की हायरार्की, कोर्ट की कंपिटेंसी एंड ऑल दैट. तो ये तो ब्रॉडली यू हैव टू रीड, बट दैट इज़ नॉट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द एग्जाम्स. फॉर द प्रिलिम्स पर्पसेस यस यू मस्ट नो दैट. उसके बाद आप देखोगे कि CRPC में आपको मेन प्री ट्रायल जो आपका 154 से स्टार्ट होता है, FIR एंड देयर आफ्टर इन्वेस्टिगेशन. उसके बाद ट्रायल से रिलेटेड जितने भी प्रोविजन्स हैं ऑल दैट विल फॉल, and then the post trial mechanisms. So CRPC broadly is on that. उसके अलावा आपको 154 के पहले प्रिवेंटिव एक्शन ऑफ पुलिस, देन आपका वो मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ट्रैंक्विलिटी, उसके पहले मेंटेनेंस द टॉपिक मेंटेनेंस 125 टिल 128, और उसके पहले मेंटेनेंस ऑफ सॉरी सिक्योरिटी फॉर पीस एंड गुड बिहेवियर. ठीक, उसके पहले यू विल फाइंड रेसिप्रोकल अरेंजमेंट्स, और उसके पहले यू विल फाइंड वो आपका सर्च एंड सीजर एंड देन प्रोक्लेमेशन एंड अटैचमेंट. तो ये कुछ पेरिफेरल एरियाज हैं विच यू नीड टू नो. मेंटेनेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट माइंड यू, तो उसको पेरिफेरल नहीं बोल सकते, बट रेस्ट ऑफ इट इज़ पेरिफेरल. उसके बाद इट इज़ ऑल अबाउट प्री ट्रायल, पोस्ट ट्रायल एंड प्री ट्रायल, ट्रायल एंड पोस्ट ट्रायल. ठीक, सो वन बाय वन आई एम डिक्टेटिंग टू यू द टॉपिक्स रिलेटेड टू प्री ट्रायल, पोस्ट ट्रायल एंड देन पोस्ट ट्रायल. प्री ट्रायल, ट्रायल एंड पोस्ट ट्रायल. तो आप एक बार टॉपिक्स रिलेटेड टू प्री ट्रायल लिख लीजिए. इसी का मैं फ्लो चार्ट बना के बताऊंगा आपको थोड़ी देर बाद. बिकॉज यू सी व्हेन यू स्टार्ट विद एनी सब्जेक्ट यू फर्स्ट शुड बी फेमिलियर विद द टॉपिक्स. सो टुडे इज द फर्स्ट लेक्चर ऑन CRPC एज सच. सो यू हैव टू बी फेमिलियर विद द टॉपिक्स. जो प्रोविजन्स मैं आपको बताऊँगा घर जाके उसको आप पूरे जो बेयर एक्ट का जो कंटेंट पार्ट है उसमें आप उसको लोकेट करिए. आप टेबल्स बना के उसको ब्रॉडली याद करने की कोशिश करिए कि किस सेक्शन से किस सेक्शन तक क्या दे रखा है. तो पहला अप्रोच तो आपका ये होगा कि CRPC का एक
ब्रेकअप चार्ट बनाना होगा आपको, इसमें कहाँ जैसे अरेस्ट है तो अरेस्ट कहाँ से कहाँ तक दे रखा है, ठीक, जैसे इन्वेस्टिगेशन है तो इन्वेस्टिगेशन कहाँ से कहाँ तक दे रखा है, जैसे आपका ज्यूरिडिक्शन ऑफ कोर्ट है वो कहाँ से कहाँ तक दे रखा है, तो एक ब्रॉड ब्रेकअप चार्ट आपको पता होना चाहिए, सेक्शन नंबर ब्रॉडली आपको पता होना चाहिए, शुरू के दो दिन आप इस पर लगा दीजिए, एंड आई विल ऑल्सो बी डूइंग द थिंग्स इन सच अ मैनर दैट दीज सेक्शंस डू कम बिफोर यू इन द क्लास, सो दैट आपको एक ब्रॉड आइडिया हो जाएगा। अब सर्च एंड सीजर कहाँ दे रखा है, समन्स एंड वारंट कहाँ दे रखा है, ठीक, वेयर इज समन्स एंड वारंट, वेयर इज एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस रिलेटेड प्रोविजंस, वेयर इज डिस्पोजल ऑफ प्रॉपर्टी रिलेटेड प्रोविजंस, वेयर आर मिसलेनियस प्रोविजंस, वेयर इज बेल रिलेटेड प्रोविजंस, वेयर इज एविडेंसेज इन इंक्वायरी एंड ट्रायल, वेयर इज द प्रोविजंस रिलेटेड टू इंक्वायरी एंड ट्रायल, वेयर इज द कोर्ट ऑफ सेशन ट्रायल, वेयर इज द समरी ट्रायल। तो ये जो आपको एक ब्रॉड आइडिया होना चाहिए, एक ब्रॉड सीक्वेंसिंग कर सकते हो दिमाग में कि शुरुआत में तो ये पब्लिक प्रोसिक्यूटर कोर्ट की हायरार्की वगैरह के बारे में इस सेक्शन से इस सेक्शन तक दे रखा है, उसके बाद इन्होंने अरेस्ट के बारे में प्रोविजन दे रखा है, उसके बाद समन्स और वारंट के बारे में दे रखा है, उसके बाद सर्च एंड सीजर का दे रखा है, फिर प्रोक्लेमेशन एंड अटैचमेंट का दे आर गिविंग, एंड उसके बाद रेसिप्रोकल अरेंजमेंट दे रखा है, फिर पब्लिक पीस एंड ट्रैंक्विलिटी, सॉरी सिक्योरिटी फॉर पीस एंड गुड बिहेवियर दे रखा है, फिर मेंटेनेंस के प्रोविजंस हैं, फिर पब्लिक पीस एंड ट्रैंक्विलिटी है, फिर प्रिवेंशन ऑफ ऑफेंसेज प्रिवेंटिव एक्शन उससे रिलेटेड प्रोविजन दे रखे हैं, फिर इन्वेस्टिगेशन है, फिर ज्यूरिसडिक्शन है, ठीक, उसके बाद कॉग्निजेंस है, एंड देयर आफ्टर कंप्लेंट है, एंड देयर आफ्टर इशू ऑफ प्रोसेस है, आफ्टर दैट चार्ज फ्रेमिंग है, एंड देन यू हैव गॉट द कोर्ट ऑफ सेशंस ट्रायल, ठीक। तो ये सीक्वेंसिंग अगर आप ब्रॉडली याद कर लोगे ना, सो यू विल बी नोइंग ब्रॉडली। कई बार एग्जाम में प्रिलिम्स में चॉइसेस आते हैं, अब टॉपिक दे दिया, सेक्शन नंबर दे दिया, तो इफ़ यू हैव अ ब्रॉड आइडिया कि प्रिवेंटिव एक्शन ऑफ पुलिस इन्वेस्टिगेशन के पहले दे रखा है, तो आपको आइडिया होगा इन्वेस्टिगेशन 154 से स्टार्ट हो रहा है, तो उसके ठीक पहले इट इज़ प्रिवेंटिव एक्शन, सो 149, 150, 150, 152, 53 ये जो एरिया है, 149 क्रॉस चेक कर लो वैसे, ठीक, सो दिस एरिया इज अबाउट प्रिवेंटिव एक्शन, मेंटेनेंस इज बिफोर प्रिवेंटिव एक्शन एंड इनफैक्ट बिफोर पब्लिक ट्रैंक्विलिटी ऑल्सो, सो दैट इज 125 एटसेट्रा, ठीक। सो ब्रॉडली सबसे पहला काम आपका होगा दो चीज़ें, एक तो इन टॉपिक्स का पर्पस मीनिंग क्या है, व्हाट इज द टॉपिक, डिस्पोजल ऑफ प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, व्हाट इज द पर्पस ऑफ डिस्पोजल ऑफ प्रॉपर्टी वाला चैप्टर, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस का मतलब क्या है, व्हाट इज द कंटेंट ऑफ दैट, डिटेल्स नहीं, ओनली ब्रॉडली नोइंग कि व्हाट इज देयर, सुपरफिशियली नोइंग इट, प्लस ऑल्सो नोइंग कि वेयर दैट टॉपिक इज देयर इन द ओवरऑल प्लेसमेंट ऑफ सीआरपीसी, ठीक। तो सबसे पहले तो आपको सीआरपीसी के सारे टॉपिक्स पता होने चाहिए, इफ यू वॉन्ट टू अंडरस्टैंड सीआरपीसी फॉर पीटी एंड मेन्स ऑल्सो, सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो व्हाट आर द ब्रॉड टॉपिक्स इन द सीआरपीसी, तो वो एक मेमोरी में डालने की कोशिश करो, उसको कौन सा टॉपिक कहाँ पे दे रखा है उसका एक प्रैक्टिस करो, ठीक। एविडेंस इज इन इंक्वायरी एंड ट्रायल 272 के आसपास से स्टार्ट होगा टिल 299, ठीक। तो ये आप एक ब्रॉडली याद करने की कोशिश करो। अदर प्रोविजंस रिलेटेड टू इंक्वायरी एंड ट्रायल सेक्शन 300 से 327 तक होगा, ठीक। 327 से वो है तो 328 से क्या है फिर, तो 328 से इट इज अनसाउंड पर्सन्स का ट्रायल, 328 से मेरे ख्याल से 339 तक, तो 339 तक ये है तो फिर 340 में क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, ठीक। सो अब एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस 340 से कहाँ तक है, 352 तक, तो 353 से क्या स्टार्ट हो रहा है, जजमेंट। 364 तक या कहाँ तक है, 365 तक, तो 366 से क्या स्टार्ट हो रहा है, कन्फर्मेशन ऑफ डेथ सेंटेंस, ठीक। तो ये कहाँ तक है, दैट इज 373 तक, तो 371 तक, तो 372 से क्या स्टार्ट हो रहा है, अपील, ठीक। 372 से कहाँ तक है अपील, 394 तक, ठीक। तो उसी में रिवीजन तो 97 में आएगा, 394 तक,
अब 394 से अगर तक आपका अपील है तो 395 क्या है, दैट इज रेफरेंस. तो 395 396 विल बी रेफरेंस. 397 क्या है फिर, रिवीजन. मतलब आई एम टेलिंग यू, आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग कि आप सबको पता होगा. ये आपको घर जाके प्रैक्टिस करना है शुरू के 2-3 दिन, सो दैट यू मतलब बाय द कमिंग संडे यू शुड बी गुड एट दिस. बाय द कमिंग संडे यू शुड बी गुड एट दिस, क्योंकि जो मैं पढ़ाऊंगा वो तो बहुत आसान रहेगा, वो तो आपको समझ में आ जाएगा. तो ये प्रैक्टिस करिए सबसे पहले. द सेम थिंग आई डिड इन सीपीसी इफ यू रिमेंबर, प्लेइंग विद द ऑर्डर्स एंड सेक्शंस. ठीक, तो कहाँ तक पहुँच गए, रिविजन. 397 से लेकर 405 I6 इट इज रिविजन. तो 406 में क्या है, इट इज ट्रांसफर ऑफ केसेस. तो 406 से लेके 412 तक इट इज ट्रांसफर ऑफ केसेस. तो 413 में क्या है, एग्जीक्यूशन. 413 से लेके 435 तक इट इज एग्जीक्यूशन. तो 436 में क्या है, बेल. बेल कहाँ तक है, 436 टिल 450. तो 451 में क्या है, डिस्पोजल ऑफ प्रॉपर्टी. डिस्पोजल ऑफ प्रॉपर्टी कहाँ तक है, 459 तक. तो 460 क्या है फिर, इरेगुलरिटीज. 460 से लेकर 465 तक और 466 तक इट इज इरेगुलरिटीज. तो 467 क्या है फिर, लिमिटेशन फॉर टेकिंग कॉग्निजेंस. 467 से 473 इट इज लिमिटेशन फॉर टेकिंग कॉग्निजेंस. तो 474 क्या है फिर, मिसेलेनियस. और 484 क्या है फिर, रिपील्स. 485 क्या है ही नहीं, इट इज नॉट देयर. सो दैट वेज यू हैव टू डू दिस प्रैक्टिस एट होम. पहले तो लोकेशन ऑफ टॉपिक्स पता करिए. उसके लिए इन द क्लास आई विल बी टेलिंग यू द टॉपिक्स. मैं सेक्शन नंबर भी यहां पे बताऊंगा, लेकिन उससे काम नहीं चलेगा. यू हैव टू फाइंड आउट द लोकेशन ऑफ द वेरियस टॉपिक्स. उसके लिए सबसे पहले टॉपिक समझो आप. मिसेलेनियस प्रोविजंस भी हैं, रिपील से रिलेटेड प्रोविजंस भी हैं, आपका इरेगुलरिटीज के प्रोविजंस भी हैं, बेल के प्रोविजंस भी हैं, कंप्लेंट के प्रोविजंस भी हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट तो छूटी गया, 154 इज FIR. इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक है, 176 तक. ठीक, तो 177 क्या है फिर, ज्यूरिसडिक्शन. 177 से लेकर 189 तक इट इज ज्यूरिसडिक्शन. तो 190 क्या है, दैट इज कॉग्निजेंस. 190 से लेकर 199 तक इट इज कॉग्निजेंस. तो 200 क्या है, कंप्लेंट. 200 से 203 तक इट इज कंप्लेंट. तो व्हाट इज 204, इश्यू ऑफ प्रोसेस अप टिल 210. 211 क्या है फिर, चार्ज. 224 तक इट इज फ्रेमिंग ऑफ चार्ज रिलेटेड प्रोविजंस. 224 इज स्टे ऑफ चार्ज. तो 225 क्या है, कोर्ट ऑफ सेशंस ट्रायल. अप टिल 237 इट इज कोर्ट ऑफ सेशंस ट्रायल. तो 238 ऑनवर्ड्स इट इज वॉरंट ट्रायल. 238 अप टिल 250 इट इज वॉरंट ट्रायल. 251 ऑनवर्ड्स इट इज समरी ट्रायल, समन्स ट्रायल सॉरी, अप टिल 259. 260 से इट इज समरी ट्रायल अप टिल 265. तो 266 क्या है फिर, समनिंग अ पर्सन इन जेल, यही होगा ना, समनिंग अ पर्सन फ्रॉम जेल. तो 266 से लेकर कहाँ तक, 271 तक. तो 272 क्या है फिर, एविडेंसेज इन इंक्वायरी एंड ट्रायल. आगे वहाँ पे अभी किया है ना. फिर यहाँ से 299 तक एविडेंसेज इंक्वायरी एंड ट्रायल. 300 से तक से लेकर 327 तक प्रोविजंस रिलेटेड टू ट्रायल. एंड फिर 328 ऑनवर्ड्स अनसाउंड पर्सन टिल 339 एंड 340 ऑनवर्ड्स एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस. सो दैट इज हाउ यू हैव टू प्ले विद द बेयर एक्ट. फर्स्ट थिंग इज लर्न टू प्ले विद द बेयर एक्ट. लर्न टू प्ले विद द, अब एक ही बार में सोचोगे सारे सेक्शंस याद कर लूँ तो वो नहीं होगा. पहले सेक्शंस को चंक में आप प्ले करना शुरू करो. ये टॉपिक यहाँ से यहाँ तक है, ये टॉपिक यहाँ से यहाँ तक है. थोड़ा थोड़ा टॉपिक के बारे में समझो कि एविडेंस इंक्वायरी एंड ट्रायल आखिर है क्या, प्रोविजंस रिलेटेड टू इंक्वायरी एंड ट्रायल आखिर है क्या. तो ऊपर ऊपर सुपरफिशियल देखना शुरू करो उसको.
Even if you have read CRPC from before, no, do this practice. Start from the scratch. Start as a clean slate. You will be highly benefited by that. तो एक बार ये करो तो आपस में ग्रुप्स बना लो, दो दो तीन तीन का आपस में फ्रेंड्स, फ़ोन पे ही शुरू हो जाओ कि ठीक है यहाँ से यहाँ तक ये है, आगे का तुम बताओ। वो उसने बता दिया यहाँ से यहाँ तक ये है, आगे का तुम बताओ। बीच से कोई उठा के पूछ दिया कि ये टॉपिक कहाँ पे दिया बताओ। दो से तीन दिन के प्रैक्टिस में यू विल बी नोइंग द टॉपिक्स ऑफ CRPC एंड यू विल बी नोइंग द टॉपिक इज़ फ्रॉम विच सेक्शन टू विच सेक्शन। बहुत बड़ा आपका PT का एक हर्डल क्रॉस कर जाओगे आप। बाकी डिटेल्स तो हमको पढ़ना ही पढ़ना है ना। वेर एवर इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स आर देयर द डिटेल्स एज इट इज़ वी आर गोइंग टू डू। और मेरे पास आए हो तो ऑब्वियसली डिटेल्स का तो मैं बिल्कुल थ्रेड बेयर ऑपरेशन कर दूंगा, डोंट वरी। इज दैट फाइन? सो दिस इज हाउ यू हैव टू स्टार्ट विद द CRPC। उसके बाद फिर जब ये ब्रॉड चंक हो जाएगा ना, तो फिर प्रैक्टिस शुरू करो सेक्शंस का। ये सेक्शन 153 में क्या दिया है, सेक्शन 159 में क्या दिया है, सेक्शन 169 में क्या दिया। तो सेक्शंस का प्रैक्टिस शुरू करो। धीरे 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 यू विल एग्जैक्टली बी नोइंग विच सेक्शन हैज़ व्हाट एंड एज इट इज डिटेल्स अलॉन्ग विद द क्लासेज यू आर डूइंग। तो आपका बेराक पे भी कमांड हो जाएगा, बेराक के कंटेंट्स पे भी कमांड हो जाएगा एंड विद द क्लासेज कॉन्सेप्ट्स एंड द डिफिकल्टीज इन द प्रोविजंस दैट यू विल बी नोइंग विद द क्लासेज। यू विल बी नोइंग द लैंडमार्क जजमेंट्स एंड एवरीथिंग। Is that fine? So that is how you have to start with the CRPC. So, but today I am giving you a broad breakup of topics, in what stage what topics are there. After that I will be telling you the flow chart of the CRPC. After that I will tell you the jurisprudential and the constitutional essence of the CRPC. Okay? And then after that, tomorrow onwards, I will be starting with the topics as such. Is that fine? ठीक है, तो अब पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आपको लिखना है टॉपिक्स। सबसे पहले आप लिखोगे, कल कुछ टॉपिक्स लिखवाए थे मैंने, जो बेसिक टॉपिक्स थे। बेसिक टॉपिक्स में आई टोल्ड यू कॉन्स्टिट्यूशनल एसेंस ऑफ CRPC एंड देन द रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन एंड इनहेरेंट पावर्स। देन आई ऑल्सो टोल्ड यू that we need to do the hierarchy and competency of courts, and then we need to understand the difference between investigation, inquiry and trial, and then cognizable and non-cognizable offences and cases, summons and warrant cases ka difference, bailable and non-bailable offences ka difference, pari materia ka concept, pari materia. Now these are some basic areas that we need to discuss. Now while discussing these areas, many sections of the CRPC will fall in line and we will be completing them simultaneously. After having done that, then we will get into, और इसमें मैंने बताया आपको कि summons और warrant case, bailable और non-bailable offences, ये अभी नहीं discuss करेंगे। I'll discuss them as and when we come to the topic. ये जो आपका practice है ना, section wise topic कहाँ पे कौन सा है, ये दो तीन दिन में रोज़ थोड़ा थोड़ा कराऊंगा आपको। तो आप भी थोड़ा एडवेंचरस होके, थोड़ा आगे बढ़ के घर से प्रैक्टिस करके आओ, ताकि व्हेन आई आस्क यू द क्वेश्चन यू आर एबल टू पार्टिसिपेट। तो वहाँ पे आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा कि चलो सेक्शन मुझे याद हो रहे हैं। इज इट फाइन? तो कल से करते हैं, लेट्स सी अ क्विज बजर राउंड। उसके बाद वी विल बी स्टार्टिंग विथ प्री ट्रायल। अब प्री ट्रायल में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है क्लास में, और आपको भी पढ़ने में सबसे ज़्यादा टाइम प्री ट्रायल में ही लगेगा। द फर्स्ट टॉपिक ऑब्वियसली विल बी इन्वेस्टिगेशन। द फर्स्ट टॉपिक विल बी इन्वेस्टिगेशन। सेकेंड टॉपिक रिलेटेड टू दैट ओनली विल बी अरेस्ट। देन यू हैव सर्च एंड सीजर। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आ जाएगा आपका वैसे तो मैं बेल पहले कराता हूं तो बेल ही लिख लो आप, बेल एंड बॉन्ड। बेल एंड बॉन्ड, इनफैक्ट माई सीक्वेंस विल नॉर्मली बी इन्वेस्टिगेशन, अरेस्ट
एंड बेल एंड बॉन्ड, क्योंकि अरेस्ट और बेल एंड बॉन्ड का बड़ा इंपॉर्टेंट इंटरप्ले है. द पॉलिसी ऑफ अरेस्ट इज सेम एज द पॉलिसी ऑफ ग्रांटिंग बेल और नॉट ग्रांटिंग बेल. तो ये दोनों को एक साथ ही करना होता है, अरेस्ट एंड बेल. उसके बाद व्हाट कम्स इज टेकिंग ऑफ कॉग्निजेंस. देन कंप्लेंट प्रोसीडिंग्स. आई होप यू कैन रीड माई हैंड राइटिंग, एंड इफ नॉट देन आई एम रिपीटिंग इट फॉर यू. फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव रिटन हियर बेल एंड बॉन्ड, कॉग्निजेंस, कंप्लेंट प्रोसीडिंग्स. ठीक, कंप्लेंट प्रोसीडिंग्स. आफ्टर दैट इश्यू ऑफ प्रोसेस. इश्यू ऑफ प्रोसेस, ठीक, इश्यू ऑफ प्रोसेस. उसके बाद आ जाएगा आपका चार्ज. अब सोचो ये कितना बड़ा एरिया है, और जब चार्ज पढ़ोगे तो बहुत सारे सेक्शंस क्लब टुगेदर हो जाएंगे. मेनी सेक्शंस आई विल बी इंटरलिंकिंग. जैसे ऑल्टरेशन ऑफ चार्ज की बात करेंगे तो वहीं पे आई विल बी डिस्कसिंग एडिशनल प्रोसिक्यूशन, दैट इज 319. जब स्टे ऑफ चार्ज 224 में पढ़ोगे तो वहीं पे मैं उसको कंपेयर करूँगा कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंसेस से 320. उसके अलावा आपका विड्रॉल फ्रॉम प्रोसिक्यूशन, दैट इज 321. और उसी समय प्ली बार्गेनिंग भी ले आऊँगा फिर. ठीक, तो बहुत सारे टॉपिक्स इंटर कनेक्ट करूँगा मैं इन ऑर्डर टू डिफरेंशिएट बिटवीन देम. तो ऑल दैट आई विल टेल यू व्हेन आई कम टू द टॉपिक्स. व्हाट आई विल डू इज, देखो मैं क्या करने वाला हूँ. सबसे पहले आपको ये थोड़ा थोड़ा टॉपिक्स बता रहा हूँ कि किस स्टेज पे कौन सा टॉपिक आएगा, उसके सेक्शन नंबर्स क्या होंगे. उसके बाद आपको एक ब्रॉड फ्लो चार्ट बताऊँगा CRPC का, कि आफ्टर द ऑफेंस क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, फिर ट्रायल में कैसे जाओगे, फिर ट्रायल में क्या क्या हो सकता है, फिर पोस्ट ट्रायल में क्या होगा, वो एक सीक्वेंस बताऊँगा. इस प्रोसेस में एक दो बार हम रिवाइज करेंगे कि कौन सा सेक्शन कौन सा टॉपिक कहाँ पे दे रखा है. इसको करने के बाद कॉन्स्टिट्यूशनल एंड ज्यूरिसप्रूडेंशियल एसेंस में जाएंगे, एंड देन वी विल बी थोड़ा बहुत मैं रिपीट करूँगा. आई विल बी अबिट रिपीटेटिव ऑफ द फ्लो चार्ट. में भी एक दो बार और फ्लो चार्ट आपको बता के बताऊँगा, सो दैट यू आर एबल टू अंडरस्टैंड थिंग्स प्रॉपरली. सो दैट इज़ अ ब्रॉड अप्रोच इन द बिगिनिंग. और उसके बाद तो फिर वी आर इन टू, एक बार टॉपिक में चले गए अंदर तो उसके बाद तो फिर नो टर्निंग बैक. उसके बाद तो द टॉपिक्स विल गो ऑन बीइंग डिस्कस्ड इन डिटेल्स. ठीक है, अब इन्वेस्टिगेशन यू विल फाइंड फ्रॉम, और इनफैक्ट मैं CRPC में आपको सजेस्ट करूँगा कि आप चैप्टर नंबर भी याद करिए. प्लीज़ रिमेंबर द चैप्टर नंबर ऑल्सो, सिर्फ सेक्शन नंबर्स नहीं, चैप्टर नंबर ऑल्सो. जैसे इन्वेस्टिगेशन इज चैप्टर 12, और याद करना बड़ा आसान है. अगर आप सीक्वेंस ऑफ सेक्शंस याद कर लेते हो, सीक्वेंस ऑफ टॉपिक्स याद कर लेते हो, तो चैप्टर नंबर बहुत आसान है. जैसे आप इन्वेस्टिगेशन याद कर लो तो इन्वेस्टिगेशन इज 154 टिल 176. ठीक, अब ये बस याद कर लो, दैट इज चैप्टर 12. इससे आप रेफरेंस में पीछे भी जा सकते हो, आगे भी जा सकते हो. ठीक, अब जैसे ये चैप्टर 12 है तो चैप्टर 11 क्या होगा, प्रिवेंटिव एक्शन. उसके पीछे इट इज पब्लिक पीस एंड ट्रैंक्विलिटी, तो चैप्टर 10 हो गया. तो चैप्टर 9 क्या होगा, मेंटेनेंस. तो उसके पीछे सिक्योरिटी फॉर पीस एंड गुड बिहेवियर, चैप्टर 8 आ गया. नहीं, सो दैट वे इज यू कैन ट्राई टू रिमेंबर. चैप्टर 12 के बाद ज्यूरिसडिक्शन, तो 177 टिल 189. उसके बाद कॉग्निजेंस, तो ज्यूरिडिक्शन हो गया चैप्टर 13, कॉग्निजेंस हो गया चैप्टर 14, और कंप्लेंट हो गया चैप्टर 15, इश्यू ऑफ प्रोसेस हो गया चैप्टर 16. ट्राई टू रिमेंबर द चैप्टर नंबर ऑल्सो, क्योंकि इन द प्रिलिम्स एट टाइम्स दे डू आस्क यू. सो इन्वेस्टिगेशन, दिस इज चैप्टर 12. देन वी हैव टू डिस्कस अरेस्ट, दैट इज सेक्शन 41 अप टिल सेक्शन 60A. बताइए चैप्टर नंबर क्या होना चाहिए. वो तो देख के बता दिया, नहीं ऐसा देखा नहीं तुमने. चैप्टर 5 चेक करो, इज इट चैप्टर 5,
सर्च एंड सीजर क्या होना चाहिए? अब सर्च एंड सीजर आई थिंक इट इज, आप बताइए सर्च एंड सीजर कहाँ से? 82 से है, 82 तो प्रोक्लेमेशन हो गया, 82 के आगे आएगा 91 टिल 105, चैप्टर नंबर, ठीक है, क्योंकि बीच में वो आएगा ना 61 से लेकर 89 तक, सो दैट इज बेसिकली वॉरंट एंड समन्स एंड देन प्रोक्लेमेशन एंड अटैचमेंट, तो वो सब चैप्टर 6 में आ जाएंगे। फिर चैप्टर सेक्शन 105 के बाद इमीडिएटली बात क्या है? रेसिप्रोकल अरेंजमेंट्स। देखो 105 ए बी सी कुछ है, चैप्टर कौन सा है? 7A। जब सेक्शन भी ए बी सी है तो चैप्टर भी ए होगा, ठीक। एनीवेज आफ्टर दैट बेल एंड बॉन्ड, नाउ बेल ऑन बॉन्ड इज सेक्शंस 436 टिल 450। इसका भी चैप्टर नंबर याद रखना, 33 है। इन्वेस्टिगेशन का याद कर लो, मतलब दो चार, तो कुछ पीछे के एक दो चैप्टर नंबर याद कर लो, कुछ बीच के और कुछ बाद के, अपने आप रेफरेंस में आप बता दोगे कौन सी चीज़ कहाँ पे दे रखी है, ठीक है। कॉग्निजेंस, कॉग्निजेंस इज सेक्शन 190 अप टिल 199, और इसी में एक और आ जाएगा लिमिटेशन फॉर कॉग्निजेंस, ये काफ़ी पीछे जाके हैं, दिस इज फॉर 67 टिल 473, चेक करो चैप्टर नंबर 36, और इसका कॉग्निजेंस का चैप्टर नंबर और बेल का चैप्टर नंबर 33, बेल चैप्टर नंबर इज 33। उसके बाद यू हैव गॉट कंप्लेन प्रोसीडिंग्स, सो दैट इज सेक्शन 200 टिल 203, दैट इज चैप्टर नंबर 15। इसका तो याद रखो वैसे भी, इन्वेस्टिगेशन 12, कंप्लेंट 15, ठीक, इन्वेस्टिगेशन इज 12, कंप्लेंट इज 15, बेल इज 33, बेल इज 33 एंड अरेस्ट इज 5। तो ये दो चार चैप्टर्स याद कर लोगे ना तो बाकी को सीक्वेंस करने में मुश्किल नहीं होगा आपको। इश्यू ऑफ प्रोसेस 204 टिल 210, अगेन दैट विल बी चैप्टर 16, एंड चार्ज 211 टिल 224, दैट विल बी चैप्टर 17, ठीक है। तो जब आप इन्वेस्टिगेशन प्री ट्रायल करोगे, प्री ट्रायल में इतने टॉपिक्स आएंगे आपके। एक तो सबसे पहला इन्वेस्टिगेशन, जो सबसे बड़ा टॉपिक है, और कम से कम 20 क्लासेस तो सिर्फ इन्वेस्टिगेशन में जाएंगे, 20 से 22 क्लासेस ओनली इन इन्वेस्टिगेशन, ठीक, क्योंकि उसमें दो तीन बहुत बड़े सेक्शंस, एक तो FIR वाला सेक्शन बहुत बड़ा है, बड़ा मतलब उसमें टॉपिक्स बहुत सारे हैं, और उसमें क्रिप्टिक इन्फॉर्मेशन है, बहुत सारी चीज़ें FIR में, एंटी टाइम्ड FIR, आपका क्रिप्टिक तो बता दिया आपको, FIR लॉन्च करना कंपलसरी है कि नहीं, देर आर सो मेनी केस लॉज ऑन दैट। फिर उसी से रिलेटेड यू हैव गॉट दैट अकरेंस रिपोर्ट का कॉन्सेप्ट, तो दिस विल टेक, उसके अलावा 162 है, 164 है, 167 है, तो दीज टॉपिक्स विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम। उसके अलावा यू हैव गॉट अरेस्ट, अरेस्ट विल नॉट टेक टाइम, इट विल टेक अराउंड 2 days और मे बी मैक्सिमम 3 days, बिकॉज वी हैव टू डिस्कस द पॉलिसी एटसेट्रा ऑल्सो। सर्च एंड सीजर पे आई डोंट गिव टू मच ऑफ फोकस, मैं इसके एक दो सेक्शंस मेन वाले जो हैं आपको बताऊंगा, लेकिन बाकी आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक। तो जो मेन एरियाज हैं, इसके दो तीन सेक्शंस हैं जो इंपॉर्टेंट है, विच आई विल बी रेफरिंग टू इन द क्लास, इसमें कोई रिसर्च रिक्वायर्ड है नहीं, बट रीडिंग ऑफ बेयर एक्ट ऑफ सर्च एंड सीजर यू विल हैव टू डू। बेल एंड बॉन्ड आई विल बी डूइंग इन क्वाइट एग्जॉस्टिव डिटेल्स, इसमें भी लगभग दो से तीन, नहीं ज़्यादा,
बेल में, क्योंकि अपील वाला बेल भी करना होगा ना, अपील वाला है, फिर नवजोत सिंह सिद्धू केस है, दिस विल टेक अराउंड 5 क्लासेस बेल, क्योंकि इसमें बॉन्ड वाला एरिया भी करना है आपको, यू हैव टू डिस्कस बॉन्ड ऑल्सो, तो 5 क्लासेस अप्रॉक्सीमेटली। कॉग्निजेंस में भी 2-3 क्लासेस तो लग ही जाएंगे, क्योंकि इसमें बेसिकली 190 का इम्प्लीकेशन समझना है आपको, उसके अलावा तो 191 ऑनवर्ड्स तो इट इज़ ऑल बेयर एक्ट रीडिंग, उसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन मेनली इट इज़ 190 का इम्प्लीकेशन, कॉग्निजेंस का मीनिंग क्या होता है, व्हेन विल द कोर्ट बी सेड टू हैव टेकन कॉग्निजेंस एंड व्हाट आर द ग्राउंड्स फॉर टेकिंग कॉग्निजेंस, व्हाट आर द ग्राउंड्स फॉर टेकिंग कॉग्निजेंस। जैसे आप ये अरुषि मर्डर केस याद करो, CBI हैड फाइल्ड अ क्लोजर रिपोर्ट, अरुषि मर्डर केस में CBI हैड नुपुर तलवार और राकेश तलवार, राजेश तलवार, तो CBI हैड फाइल्ड अ क्लोजर रिपोर्ट एंड दीज पीपल फाइल अ प्रोटेस्ट पिटिशन अगेंस्ट द क्लोजर रिपोर्ट, द अक्यूज दे फाइल्ड अ प्रोटेस्ट पिटिशन अगेंस्ट द क्लोजर रिपोर्ट, देवर नॉट द अक्यूज, देवर नॉट चार्ज शीटेड, नुपुर तलवार और राजेश तलवार को चार्जशीट नहीं किया गया था, CBI ने कोर्ट में क्लोजर रिपोर्ट डाल दिया कि इसमें हमारे पास कोई अक्यूज्ड है नहीं, इन्होंने उसके खिलाफ प्रोटेस्ट पिटीशन डाला कि वी अपोज दिस, शी वॉज आर डॉटर, शी हैज बीन किल्ड एंड हाउ कैन देयर बी अ क्लोजर रिपोर्ट, यू मस्ट फाइंड द अक्यूज एंड प्रोसिक्यूट हिम। ट्रायल कोर्ट ने इन्हीं के खिलाफ कॉग्निजेंस ले लिया, खुद इन्होंने प्रोटेस्ट पिटीशन डाला, ट्रायल कोर्ट फाउंड दैट देर इज सफिशियंट मटीरियल एट लीस्ट टू इनिशिएट द प्रोसीडिंग्स अगेंस्ट द मदर एंड फादर एंड द ट्रायल कोर्ट टू कॉग्निजेंस अगेंस्ट देम एंड देर आफ्टर देवर पुट टू ट्रायल एंड आफ्टर द ट्रायल देवर कन्विक्टेड बाय द CBI ट्रायल कोर्ट इन अपील इन द इलाहाबाद हाई कोर्ट दे गॉट एक्विटेड। तो वो जो कॉग्निजेंस हुआ था उसके खिलाफ दे हैड फाइल्ड एन अपील इन द सुप्रीम कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट हेल्ड दैट कॉग्निजेंस लेने का मतलब ये नहीं होता कि वी आर डिक्लेयरिंग दैट यू आर गिल्टी, सुप्रीम कोर्ट हेल्ड दैट टेकिंग कॉग्निजेंस डज नॉट मीन दैट यू आर गिल्टी, टेकिंग कॉग्निजेंस सिंपली मीन्स दैट देर आर प्राइमा फेसाई मटीरियल, देर इज प्राइमा फेसाई मटीरियल ऑन द बेसिस ऑफ विच द जुडिशियल माइंड ऑफ द मैजिस्ट्रेट सजेस्ट टू हिम दैट एट लीस्ट फर्दर प्रोसीडिंग शुड बी इनिशिएटेड अगेंस्ट द अक्यूज। अब वेदर यू विल बी फाउंड गिल्टी और नॉट दैट डिपेंड्स अपॉन द एविडेंसेज, तो एट दिस स्टेज वी आर नॉट डिक्लेयरिंग अपॉन द मेरिट्स ऑफ द केस, वी आर सिंपली टेकिंग कॉग्निजेंस सो एज टू गो अहेड इन द प्रोसीडिंग्स। हो सकता है कि चार्ज फ्रेमिंग के स्टेज पर आप डिस्चार्ज हो जाओ, हो सकता है कि ट्रायल में आपका अक्विटल हो जाए, तो अभी जब हम कॉग्निजेंस लेते हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि हम आपको डिक्लेयर कर रहे हैं कि आपने क्राइम किया है, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि आपके खिलाफ अभी इस स्टेज पर प्राइमा फेसाई मटीरियल है एंड इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस रिक्वायर्स दैट वी शुड प्रोसीड फर्दर इन द प्रोसीडिंग्स अगेंस्ट यू। सो व्हाट इज मेंट बाय कॉग्निजेंस दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड, उसके अलावा वी नीड टू नो द लिमिटेशंस अपॉन कॉग्निजेंस, कितने दिनों में आप कॉग्निजेंस ले सकते हो, तो 3 साल तक जो पनिशेबल ऑफेंसेस हैं उन पे लिमिटेशन लगा रखा है, लेकिन 3 साल से ज़्यादा पनिशेबल जो ऑफेंसेस हैं उन पे कोई लिमिटेशन नहीं, आप चाहो तो 10 साल 20 साल बाद भी कॉग्निजेंस ले सकते हो, लेकिन 3 साल तक जो पनिशेबल ऑफेंसेस हैं उनमें कुछ रिस्ट्रिक्शन है, जैसे लिमिटेशन एक्ट होता ना हमारा सिविल लॉ के लिए, वैसे ही वी हैव गॉट 467 टिल 473 वेयर इन दे आर प्रोवाइडिंग सम रिस्ट्रिक्शंस। देन यू हैव गॉट कंप्लेंट प्रोसीडिंग्स, कंप्लेंट प्रोसीडिंग्स में सेक्शन 200 टिल 203 दैट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग एरिया एंड अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड एरिया, आई विल नॉट से कॉम्प्लिकेटेड सो एज टू स्केयर यू, बट देर कैन बी वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन फ्रॉम हियर, जैसे सेक्शन 202 में भी इन्वेस्टिगेशन होता है और चैप्टर 12 में भी इन्वेस्टिगेशन होता है, दोनों इन्वेस्टिगेशन में क्या डिफरेंस है, 202 में जब कंप्लेंट प्रोसीडिंग में इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर होगा तो पुलिस ऑफिसर क्या क्या कर सकता है, तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपको समझनी होंगी और थोड़ी सी प्रैक्टिकलिटी जो कोर्ट में एक्चुअली होता है वो भी मुझे डालना पड़ेगा यहाँ पे, मीन्स व्हाट एक्चुअली हैपन्स इन द कोर्ट्स दैट ऑल्सो आई हैव टू पुट इन टू एन एक्सटेंट हियर।
क्योंकि बेयर एक्ट में जो लिखा है वो तो है ही है, बट कोर्ट में एक्चुअली क्या होता है, थोड़ा सा वो एरिया भी आपको, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स भी आपको, जैसे सीपीसी में किया था मैंने वैसे ही आई हैव टू पुट इन. देन यू हैव गॉट इश्यू अ प्रोसेस. सीआरपीसी का अप्रोच सेम होगा जो सीपीसी का था मेरा, बट सीआरपीसी विल टेक कंपैरेटिवली लेस टाइम आई बिलीव बिकॉज टॉपिक्स आर लेस एज कम्पेयर टू सीपीसी. CPC took me around 92 classes to complete in your morning batch. CRPC, I believe it will take around 60, 62 classes. हो सकता है 65 भी चला जाए, हो सकता है 70 भी चला जाए, क्योंकि टॉपिक्स कम है लेकिन इंटरप्रटेशन इसमें भी बहुत है. तो यू नेवर नो, आई हैव प्लान फॉर 62 क्लासेज बट इट मे गो टू 70 ऑल्सो, तो बी प्रिपेयर फॉर दैट. मेरा प्लानिंग है 62 क्लासेज का. देन यू हैव गॉट इश्यू अ प्रोसेस. इश्यू अ प्रोसेस मीन्स वॉट भाई, तुम्हारे खिलाफ कॉग्निजेंस हो गया है, अब तुमको हमको ट्रायल में ले जाना है, तो उसके लिए पहले शक्ल तो दिखाओ, कौन हो, कहाँ हो. कोर्ट कहता है कि भाई कौन हो तुम, कहाँ हो तुम, अपनी अपनी शक्ल तो दिखाओ. तो इश्यू अ प्रोसेस का मतलब कि या तो वो बेल पे है तो उसको समन इशू हो जाएगा, समन पे अपने आप आएगा कोर्ट में. अगर वो अभी तक गिरफ्तार नहीं हुआ है तो वारंट इशू हो जाएगा. बेल पे था या अरेस्ट हुआ ही नहीं था मान लो, और समन इशू किया, समन पे नहीं आता तो फिर वारंट इशू हो जाएगा. तो मतलब आपको या तो अपनी मर्जी से मेरे पास आना पड़ेगा या फिर आपको हम गिरफ्तार करवा के अपने पास लाएंगे, ठीक. और अगर फिर भी नहीं आते हो, वारंट इशू होने के बाद भी नहीं आते हो, तो तुमको तुम्हारे खिलाफ प्रोक्लेमेशन एंड अटैचमेंट इशू हो जाएगा. प्रोक्लेमेशन एंड अटैचमेंट इशू हो जाएगा मतलब कि तुम्हारे घर को हम की कुर्की कर देंगे, मतलब घर को अटैच कर देंगे, ठीक. तो तुम्हारी फैमिली सफ़र करेगी, फैमिली सफ़र करेगी, प्रॉपर्टी तुम्हारी जाएगी, तो अपने आप आओगे, ठीक. सो दैट इज़ हाउ यू विल बी ब्रॉट टू द कोर्ट. सो दिस इज कॉल्ड आइदर बाई समनिंग और बाई इशूइंग अरेस्ट वारंट. द अक्यूज विल बी ब्रॉट टू द कोर्ट विल सी हिम. And it is in required for the interest of natural justice also. कि आप further proceedings ले रहे हो और accused है ही नहीं आपके सामने, तो he may raise an objection tomorrow कि things were done in my absence. So therefore he has to be present before you. Therefore he has to be present before you, and he will be given the documents by the court. कि देखो भाई तुम्हारे खिलाफ ये documents हैं जो prosecution ने submit किया है, अब इन पे तुम चाहो तो अपना डिफेंस ले सकते हो. एंड आफ्टर दैट द कोर्ट विल गो फॉर फ्रेमिंग द चार्ज. आपको डॉक्यूमेंट देने के बाद देयर विल बी अ टाइम फिक्स्ड. आपको भी टाइम मिलना चाहिए ना अपना डिफेंस बनाने के लिए. तो डॉक्यूमेंट मिलने के बाद ये नहीं कि आज डॉक्यूमेंट दिया कल ही चार्ज फ्रेम कर देंगे. सो देयर विल बी सम टाइम गिवन एंड आफ्टर दैट द चार्ज विल बी फ्रेम एंड देयर आफ्टर द ट्रायल विल स्टार्ट, ठीक. तो उसके बाद यू हैव गॉट द फ्रेमिंग ऑफ चार्ज. तो ब्रॉडली दीज आर द टॉपिक्स विच यू हैव टू डू इन द स्टेज ऑफ प्री ट्रायल. इसमें सारा मैं एक एक सेक्शन बहुत डिटेल में इन डेप्थ करूंगा. ये जितने भी सेक्शन हैं इन सबको थ्रेड बेयर ओपन करके करूंगा मैं डिस्कस. इट इज नॉट ओनली सेक्शन रीडिंग, देर विल बी अ लॉट ऑफ केसेस, देर विल बी अ लॉट ऑफ डिस्कशन, इंटरलिंकिंग एवरीथिंग. बस सर्च एंड सीजर पे थोड़ा सा आपको बर्डन लेना पड़ेगा, वेयर यू विल हैव टू डू द रीडिंग ऑफ द बेयर एक्ट. Accepting one or two sections which I'll be discussing with you. Is that fine? So, ये आपका pre-trial है. Then comes the trial stage. Trial के पहले एक break लेने. I'm taking a break here. After that, I'll continue. I hope you are trying to develop some interest in the CRPC. Now, trial stage now. अब देखो ट्रायल के लिए सबसे पहले तो यू नीड टू नो द jurisdiction ऑफ द कोर्ट. जो पहला टॉपिक आपको पता होना चाहिए, हालांकि आई विल बी डिस्कसिंग दिस टॉपिक टूवर्ड्स द एंड ऑफ योर CRPC क्लासेस, बट दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट ऑल्सो. सो इट इज jurisdiction of the court, which court will conduct the trial.
So that is given where? 177 till 189. Jurisdiction of the court. Or this is a related topic or hai, that is transfer of cases. The case can be transferred to some other court also. The case can be transferred to some other court also. So, jis court ka jurisdiction hai, ab ek case mein ek se zyada courts ka bhi jurisdiction ho sakta. In one case, there can be the jurisdiction of 4-5 courts. So, case can be transferred from one court to another. Now, here when we say jurisdiction of the court, we are talking about the territorial jurisdiction of the court. Kyunki do cheeze hoti hai, ek to hota hai competency. और एक होता है टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन. सो ही कॉम्पिटेंसी तो हम शुरू में ही डिस्कस कर लेंगे. इन द कमिंग 5-6 क्लासेस कॉम्पिटेंसी डिस्कस हो जाएगा. बट टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन विल बी डन लेटर. ठीक. और उसके बाद ट्रांसफरिंग द केस फ्रॉम वन कोर्ट टू अनदर कोर्ट. सो दिस इज गिवन अंडर 406 टिल 412. इसमें मैं सारे सेक्शन डिस्कस नहीं करूँगा. Jurisdiction में तो almost every section will be discussed, but transfer में mainly I'll be discussing 406, 407, 408, 409. तो 10, 11, 12 you can read yourself. Main जो है ना, court of session, high court और supreme court, that I'll discuss with you. तो एक तो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि किस court में trial होगा. अगर court of session trial, if the matter is triable by court of session, then which court of session will try it? If the matter is tribal by a judicial magistrate first class, so which judicial magistrate first class will try it? And can the case be transferred from that court to some other court? So that is the transfer of cases. Iske baad you have to know the various kinds of trial. Bahut sare cases hain jo court of session hi try kar sakta hai. Ya fir tribal hai magistrate dwara lekin court of session withdraw karke khud bhi try kar sakta hai. सो पहला होगा आपका, इसमें द फर्स्ट वन इज कोर्ट ऑफ सेशन. आई एम राइटिंग इन शॉर्ट COS, कोर्ट ऑफ सेशन ट्रायल. इफ एनीवन इज इंटरेस्टेड इन हायर जुडिशरी देन फॉर यू दिस बिकम्स इम्पॉर्टेंट. लोअर जुडिशरी में भी इम्पॉर्टेंट तो है, सवाल पूछते हैं, लेकिन यू अंडरस्टैंड दैट इन द लोअर जुडिशरी यू विल नॉट बिकम द कोर्ट ऑफ सेशन इमीडिएटली. इट विल टेक सेवरल ईयर्स. ठीक. अराउंड टू डिकेड्स to become a court of session, district and sessions judge. So do decades to lag jayenge, 15-20 saal to lag jate hain, 15 saal to lag jayega, pura do decade nahi, 15 saal to lag jana chahiye, depending upon the promotion kitna fast ho raha hai us state mein. To initially aapke paas ye cases nahi aayenge. Court of session wale matter mein to aapka bas itna hoga ki aap cognizance loge aur committal karoge court of session ke paas. उससे ज़्यादा आपका कोई रोल नहीं है. बहुत होगा तो बेल वाले मैटर्स आप सुन सकते हो. ठीक. वो भी, उस पर भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, बट स्टिल यू नीड टू नो इट. कोर्ट ऑफ सेशंस ट्रायल इज 225 अप टिल 237. दैट इज द फर्स्ट काइंड ऑफ ट्रायल. अब देखो, इस ट्रायल में इन द एग्जाम्स व्हाट इज एक्सपेक्टेड इज यू शुड नो द सीक्वेंस ऑफ द ट्रायल. कि सबसे पहले क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा. So there is a broad sequence of trial. First of all, the public prosecutor will open the case before the court of session. Opening the case means he will tell the court as to this is the prosecution story. This is how the offense has been committed. Okay. Court of sessions trial. Uske baad next it will be warrant trial on police report. ये next trial होगा. तो हर trial में सबसे पहले public prosecutor will open the case before the court and tell the prosecution story, and after that he will tell that these are the evidences by which I want to prove my case. ठीक. So that is how the trial will begin after the framing of charge. Charge framing के बाद सबसे पहले तो आप plea of guilt लोगे. आप चाहो तो plea of guilt पे भी convict कर सकते हो, लेकिन उसके भी ग्राउंड्स है. प्ली ऑफ गिल्ट पे हर केस में, मान लो उसने गिल्टी प्लीड कर भी लिया ना, फिर भी इट इज़ नॉट दैट इन एवरी केस यू आर गोइंग टू कन्विक्ट हिम इवन इफ ही प्लीड्स गिल्टी. सो दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट कुड बी द ग्राउंड्स.
later on. And then suppose the trial is conducted, there is no conviction of plea, on plea of guilt. So वहाँ पे public prosecutor will open the case, and after that prosecution evidence date will be fixed, and one by one the prosecution evidences will be proved, and obviously the defense will have the right to cross examine the witnesses of the prosecution. जब prosecution evidence close हो जाएगा कि अब कुछ नहीं है, मैंने सारा प्रूव कर दिया, अब कोई एविडेंस नहीं है मेरे पास, then the accused will be examined in person under section 313 of the CRPC, ठीक, about the evidences, कि भाई तुम्हारे खिलाफ ये evidences प्रूव हुए हैं, तुमको क्या कहना है, what do you want to say on this. उसके बाद if the prosecution's case has been sufficiently proved, then the burden will shift upon the defense and defense evidence will start. But if prosecution has not sufficiently proved its case, then at that stage only, after the examination of 313, the court can acquit the accused there and then. ठीक, तो ये आपको एक sequence समझना होगा. तो generally expected होता है कि जो trial का जो sequence है वो आपको पता होना चाहिए, and broadly किस section में क्या दे रखा है. Summoning of witnesses होगा, जब prosecution अपना case open करेगा एंड एविडेंसेज बताएगा तो इट विल गिव द लिस्ट ऑफ एविडेंस विटनेसेज ऑल्सो. लिस्ट ऑफ विटनेसेज तो इनफैक्ट पहले ही फाइल हो जाता है, तो लिस्ट ऑफ विटनेसेज में बताएगा कि ये तो मेरे कहने पर आ जाएगा लेकिन ये विटनेस आपको समन करना है. सो कोर्ट विल अकॉर्डिंगली समन द विटनेसेज. ठीक, विटनेसेज कैन बी री समन्ड ऑल्सो, एक बार एग्जामिन हो गए तो दे कैन बी री समन्ड ऑल्सो एटसेट्रा. फिर उसके बाद डिफेंस एविडेंस होगा, after that the defense also closes its evidence, ki bhai mere sare evidences close ho gaye, after that there will be a discussion on the point of law and arguments in the court. Theek, so us case mein ho sakta hai defense koi point of law raise kar de, and thereafter the arguments will be there, and finally sab kuch hone ke baad the prosecution will sum up the case, ki bhai mera case aise maine prove kar diya, defense ne ye prove kar diya, but this is how I succeed in proving the case, and then the court will decide for conviction or acquittal. If it convicts, then it will fix a date for hearing on sentence and the sentence will be awarded. ठीक, उसी में और भी चीज़ें आ जाती हैं, previous conviction and so many things come in. तो दिस ये broad sequence of trial है. अब आपको exam में दूसरों से better करना है तो ये तो हर किसी को पता होगा, ये sequence of trial तो कोई भी समझदार student पढ़ेगा तो he'll be knowing it. But you have to be different from the others. So how to make yourself different from the others? तो कुछ चीज़ें यहाँ पर आप trial के sequence में put करोगे, थोड़ा सा evidence का matter डालोगे. ठीक, burden of shift, burden of proof कब shift होगा, कैसे shift होगा, थोड़ा 313 पर थोड़ा सा detail में जाओगे. So I'll tell you when I come to trial कि कहाँ पर आप दूसरों पर advantage ले सकते हो by putting in some extra points. तो ट्रायल का क्वेश्चन नॉर्मली इज कंसिडर टू बी अ फ्लैट क्वेश्चन, बहुत मार्क्स फेचिंग नहीं होता, लेकिन उसमें मार्क्स ला सकते हो बहुत अच्छे से इफ़ यू कैन डू सम इंटरलिंकिंग ऑफ ट्रायल विद द रेस्ट ऑफ सीआरपीसी एंड द एविडेंस एक्ट. इज दैट फाइन? सो वॉरेंट ट्रायल ऑन पुलिस रिपोर्ट, एंड देन यू ऑल्सो हैव वॉरेंट ट्रायल अदरवाइज देन ऑन पुलिस रिपोर्ट. वॉरेंट ट्रायल otherwise than on police report. A warrant trial on police report you will find from section 238 till 243 plus section 248 till 250. Warrant trial on police report 238 se lekar 243 tak, फिर बीच में गैप है क्योंकि बीच में जो एरिया है ना 244 ऑनवर्ड्स वो वारंट ट्रायल अदरवाइज वाले पे आ जाएगा. उसके बाद फिर डिफेंस वाले पार्ट पे जाओगे तो 248 अप टिल 250, और वारंट ट्रायल अदरवाइज एन ऑन पुलिस रिपोर्ट दैट यू विल फाइंड फ्रॉम 244 टिल 250. अदरवाइज एन ऑन पुलिस रिपोर्ट मीन्स वॉट? अब तीन सिचुएशन होते हैं, एक तो पुलिस रिपोर्ट का होगा जहाँ पे एफआईआर के बाद इन्वेस्टिगेशन के बाद पुलिस रिपोर्ट लगाया, एक होगा कंप्लेंट का केस, और एक होगा डायरेक्ट कॉग्निजेंस बाय द मजिस्ट्रेट. तो अदरवाइज अन पुलिस रिपोर्ट मींस कंप्लेंट केस एंड डायरेक्ट कॉग्निजेंस बाय द मजिस्ट्रेट. तो वो सब डिटेल्स आपको बताऊँगा आगे चल के. इसके अलावा द अदर काइंड ऑफ ट्रायल इज
summons trial. The fourth kind of trial is summons trial. I hope you can read my handwriting. Summons, S-U-M-M-O-N-S. Double M hoga na? Haan. S-U-M-M-O-N-S, summons trial. Summons trial you will find from 251 till 259. Okay. And then last me you have got summary trial. That is 260 till what? 265. Summary trial is 260 till 265. ये आपका हो गया ट्रायल. ठीक, आपको इन सब ट्रायल समरी ट्रायल इज ऑल्सो बाय द सेम मेथड एज समन्स ट्रायल, बट देर आर सम बेसिक डिफरेंसेस. पनिशमेंट में डिफरेंस, कितना पनिशमेंट आप दे सकते हो. अब ये तो हो गए चार पांच तरह के आपके ट्रायल मेथड्स. आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इनका डिफरेंस समझना होगा. कोर्ट ऑफ सेशन ट्रायल और वारंट ट्रायल ऑन पुलिस रिपोर्ट में क्या फ़र्क है. Warrant trial on police report and warrant trial on summons, warrant trial otherwise than on police report में क्या फ़र्क है. Warrant trial otherwise than police report और summons trial में क्या फ़र्क है. Court of session trial और summon trial में क्या फ़र्क है. Summon trial और summary trial में what is the difference. So that you will broadly have to know. Plus जब आप court of session trial करते हो तो court of session plus ये जो है ना आपका section 237. सेक्शन 237 को आपको 199 पर्टिकुलरली क्लाउज 2 से रिलेट करना पड़ेगा. 199 इज कॉग्निजेंस. सो ये डिफेमेशन केसेस से रिलेटेड है. तो 199 इज अबाउट डिफेमेशन केसेस एंड 237 उसी डिफेमेशन केसेस के ट्रायल से रिलेटेड है. ठीक है, सो दैट यू हैव टू डू द कोरिलेशन. देन जब कोर्ट ऑफ सेशन ट्रायल करोगे तो कोर्ट ऑफ सेशन हैज द पावर टू ग्रांट इवन डेथ सेंटेंस. तो मान लो कोर्ट ऑफ सेशन ने डेथ सेंटेंस दे दिया तो कैन दैट डेथ सेंटेंस बी एग्जीक्यूटेड डायरेक्टली. आंसर इज नो. यू नीड टू हैव इट कन्फर्म्ड फ्रॉम द हाई कोर्ट. सो एंड देयर फॉर यू हैव गॉट अनदर प्रोसीडिंग एंड दैट इज कन्फर्मेशन ऑफ डेथ सेंटेंस बाय द हाई कोर्ट. तो वो भी एक टॉपिक आ जाएगा यहाँ पे. दैट इज कन्फर्मेशन ऑफ डेथ सेंटेंस बाय द हाई कोर्ट. Death sentence by the High Court. Is that fine? Where is that given? Section 366 till section 373. Another interesting and important area. Huh? 371 hai, check kar lo ek baar, fir se kar lo. हाँ, 372 से तो अपील शुरू हो जाएगा ना. शी इज करेक्ट, इट इज 372 ऑनवर्ड्स. सो इट इज अपील. सो इट इज 366 टिल 371. ये आपका एक एरिया हो गया. प्लस ट्रायल के बीच में इफ देयर इज अ पॉइंट ऑफ लॉ विच इज रेज्ड इन द मिड ऑफ द ट्रायल, इफ देयर इज अ पॉइंट ऑफ लॉ एंड यू फाइंड दैट द सुप्रीम कोर्ट or the High Court to which that court is subordinate, that High Court has not decided on that point of law yet. Now that can be related to interpretation of some law, or that can be related to the validity, operativeness of some law, or us point pe High Court jiske andar wo court hai, ya phir Supreme Court ne abhi tak koi decision nahi diya hai. To us case mein, in those cases, the court, the trial court can frame a question and send the matter in appeal, in reference to the High Court. तो यहीं पर एक topic और आ जाएगा कि अगर किसी point of law पे uncertainty है तो next topic that will fall in line is reference. That is section 395 till 396. CPC में भी पढ़ा होगा आपने रेफरेंस. ठीक, विच प्रोविजन
सेक्शन 113 एंड ऑर्डर 46, ठीक है। और रिवीजन कहाँ पे है सीबीसी में? 115 और ऑर्डर 40, ऑर्डर है ही नहीं। रिवीजन के लिए सीबीसी में कहाँ है ऑर्डर? सिर्फ सेक्शन है। देखो इसको, इसको ऑर्डर मिल गया कहीं, कहाँ पे मिला तुमको? मैं जानबूझ के मैंने पूछा था कंफ्यूज करने के लिए। रिवीजन का कोई ऑर्डर नहीं है सीपीसी में, इट इज ओनली सेक्शन 115। आई होप यू रिमेंबर दैट। नाउ रेफरेंस, उसी तरह से देयर विल बी सम ऑर्डर्स पास्ड इन द कोर्स ऑफ द ट्रायल। बहुत सारे ऑर्डर्स होते हैं, बेल ऑर्डर होगा या बेल का रिजेक्शन ऑर्डर हो सकता है, रिमांड ऑर्डर हो सकता है, इस तरह के बहुत सारे ऑर्डर्स पास हो सकते हैं ट्रायल के बीच में। अब उन ऑर्डर्स के खिलाफ, जो ऑर्डर्स पास होते हैं ट्रायल के बीच में, उन ऑर्डर्स के खिलाफ या तो आप अपील करोगे, और अगर अपील अलाउड नहीं है देन यू विल गो फॉर रिविजन, प्रोवाइडेड इट इज नॉट एन इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर। अब व्हाट इज इंटरलोक्यूटरी, आई विल टेल यू व्हेन आई कम टू दैट टॉपिक। तो देयरफॉर रिविजन ऑल्सो बिकम्स अ टॉपिक हियर। ठीक, ट्रायल के दौरान जो छोटे छोटे ऑर्डर्स पास किए जाते हैं, उन ऑर्डर्स के खिलाफ या तो अपील अपीलेबल है तो अपील करिए, अदरवाइज अगर इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर नहीं है तो यू कैन गो इन रिविजन। तो रिविजन के लिए यू विल फाइंड द प्रोविजन फ्रॉम सेक्शन 397 टिल आई थिंक इट इज 405, आप चेक कर लो प्लीज। 405 है, क्योंकि 406 से फिर वो ट्रांसफर शुरू हो जाएगा ना। So therefore it is 397 till 405, but main jo provision hai, that is 397. Main jo discuss karunga that will be 397 and at the most 398. Rest of it you will have to read yourself. To ye bhi aapka trial ke dauran ka ek proceeding ho gaya. So reference, ab dekho kya kya ho gaya trial ke se related. If you see, sabse pehla aapka ho gaya territorial jurisdiction of the court, transfer of cases, कोर्ट ऑफ सेशन ट्रायल, देन यू हैव वॉरंट ट्रायल ऑन पुलिस रिपोर्ट, वॉरंट ट्रायल अदरवाइज देन ऑन पुलिस रिपोर्ट, समन्स ट्रायल, समरी ट्रायल, एंड देन एसोसिएटेड टॉपिक्स विल बी रेफरेंस, कन्फर्मेशन ऑफ डेथ सेंटेंस बाय द हाई कोर्ट। अब इसमें भी थोड़ा टेक्निकलिटी है, कन्फर्मेशन ऑफ डेथ सेंटेंस। अब कोर्ट ऑफ सेशन ने डेथ सेंटेंस पास कर दिया एंड मैटर को भेज दिया हाई कोर्ट फॉर कन्फर्मेशन। उधर द अक्यूज हु हैज बीन गिवन डेथ सेंटेंस, डज ही नॉट हैव द राइट टू अपील? तो वो भी तो अपील करेगा। तो हाई कोर्ट में देर विल बी टू प्रोसीडिंग्स, वन इज द कन्फर्मेशन प्रोसीडिंग विच कम्स फ्रॉम द कोर्ट ऑफ सेशन, कोर्ट ऑफ सेशन ने कन्फर्मेशन के लिए हाई कोर्ट भेज दिया केस फाइल, और इधर अक्यूज ऑल्सो गोज इन अपील। तो हाई कोर्ट के पास दो प्रोसीडिंग्स पेंडिंग हो गए, एक तो अक्यूज का अपील अगेंस्ट द डेथ सेंटेंस एंड अगेंस्ट द कन्विक्शन, और दूसरा द कन्फर्मेशन प्रोसीडिंग सेंट बाय द ट्रायल कोर्ट। तो इन दोनों को कोर्ट कैसे मैनेज करेगा? एक में कोर्ट ने कह दिया कि यू आर एक्विटेड, अपील में कोर्ट ने कह दिया डेथ सेंटेंस सब गलत है, यू आर एक्विटेड, और कन्फर्मेशन वाले में कह दिया यस द डेथ सेंटेंस इज कन्फर्म्ड। लीजिए अब डांस करिए। सो कोर्ट विल हैव टू पुट देम टुगेदर, इन दोनों प्रोसीडिंग्स को कोर्ट एक साथ ट्राई करेगा, सो दैट अ कन्फ्लिक्ट ऑफ जजमेंट इज नॉट देयर। ठीक, तो ये सब बहुत इंटरेस्टिंग छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि आप व्हेन यू कम इनटू डिटेल्स, आज तो पहली क्लास है सीआरपीसी की, बट व्हेन यू कम इनटू डिटेल्स यू विल बी, बिकॉज येस्टरडे इट वॉज ओरिएंटेशन लेक्चर हाउ टू स्टडी एंड ऑल, बट टूडे इट इज अबाउट सीआरपीसी। आई थिंक सम पीपल वर नॉट देयर येस्टरडे, एनी वन हु हैज जॉइंड अस टूडे इट सेल्फ, आई थिंक 1% वुड बी देयर। तुमने आज ही ज्वाइन किया तुम दोनों, ठीक है। तो कल मैंने पढ़ाया नहीं था सीआरपीसी, कल मैंने कैसे पढ़ना है क्या करना है वो सब किसी से बात कर लेना क्लास में। सीआरपीसी आज से शुरू किया है मैंने, कल बस थोड़ा सा टॉपिक शुरू किया था बस, तो वो तो बता ही दिया आज मैंने दोबारा। इज दैट फाइन? इसके अलावा और भी चीज़ें हैं। अब कई बार क्या होगा कि आप प्ली बारगेनिंग कर लोगे, हर केस में प्ली बारगेनिंग नहीं कर सकते, किस केस में कर सकते हैं? कंपाउंडेबल ऑफेंसेस में, दोनों अलग चीज़ें हैं।
ओवरलैपिंग हो सकता है दोनों में, प्ली बार्गेनिंग और कंपाउंडेबल ऑफेंसेज में ओवरलैपिंग हो सकती है, लेकिन दोनों अलग चीज़ें हैं। 7 ईयर्स या उससे कम पनिशेबल ऑफेंसेज हैं उसमें आप प्ली बार्गेनिंग कर सकते हो। तो कई बार होगा कि आप ट्रायल में जाओगे ही नहीं, पहले प्ली बार्गेनिंग कर लोगे। तो प्ली बार्गेनिंग अपने आप में एक टॉपिक आ गया जो कि जिसमें ट्रायल हुआ नहीं, प्ली बार्गेनिंग करके आपको कम सेंटेंस दे देंगे, दे विल पास अ लेसर सेंटेंस अगेंस्ट यू, मिनिमाइजेशन ऑफ सेंटेंस, दैट इज सेक्शन 265A टिल आई बिलीव 265L, चेक कर लीजिएगा प्लीज, है ना। अब प्री बार्गेनिंग मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा, जब चार्ज फ्रेमिंग कराऊंगा ना, तो व्हेन आई गेट इनटू स्टे ऑफ चार्ज 224, आई टोल्ड यू उसी के साथ आई विल बी डूइंग कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंसेज ऑल्सो, प्ली बार्गेनिंग ऑल्सो एंड विड्रॉल फ्रॉम प्रोसिक्यूशन ऑल्सो। तो 321 इज विड्रॉल, 320 इज कंपाउंडिंग, प्ली बार्गेनिंग इज दिस वन एंड स्टे ऑफ चार्ज इज 224, जस्ट टू कंपेयर बिटवीन देम, क्योंकि ये चारों ना एक दूसरे से मिलते जुलते टॉपिक दिखते हैं, तो इनको आपस में कंपेयर करने के लिए इन सबको एक साथ डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तुम टेंशन में क्यों लग रही हो, नहीं अभी अभी ज्वाइन किया तुमने, तो कहाँ से हो तुम, केरला, तो हिंदी समझ में प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा, केरला तो आई थिंक हिंदी यू स्पीक वेल, इन दिल्ली ओनली, ओके, एंड वेयर डिड यू डू योर लॉ फ्रॉम, MDU रोहतक, गुड, वी नीड टू इंटरैक्ट नो, सो प्ली बार्गेनिंग, अदरवाइज ऑल्सो इन केरला आई थिंक एवरी वन स्पीक्स हिंदी, मलयालम इज द मेन लैंग्वेज, बट मैं तो जब भी गया हूँ तो एवरी वन इज एबल टू स्पीक हिंदी एंड इंग्लिश बोथ, वेरी फ्यू पीपल यू विल फाइंड हु आर नॉट एक्सपोज टू द रेस्ट ऑफ द कंट्री, सो दे विल नॉट बी एबल टू स्पीक हिंदी, और ज़्यादातर लोग तो बोल लेते हैं हिंदी, इज दैट फाइन। सो दिस इज प्री बार्गेनिंग, उसके अलावा कुछ प्रोविजन्स और हैं, अब आई विल टेल यू, इसको हटा दूँ सबको क्योंकि अब मेरे पास जगह नहीं है, कितना करूँ, सब तो इसी में लिख दिया मैंने, हटा दूँ। उसके अलावा ट्रायल से रिलेटेड और कुछ प्रोविजन्स हैं, जैसे ट्रायल या इंक्वायरी के प्रोसेस में एविडेंसेस कैसे रिकॉर्ड करोगे, तो रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंसेस इन इंक्वायरी एंड ट्रायल, आपको इंक्वायरी और ट्रायल का डिफरेंस भी समझना होगा, तो एविडेंसेस इन इंक्वायरी एंड ट्रायल। उसके अलावा देर आर सम प्रोविजन्स रिलेटेड टू इंक्वायरी एंड ट्रायल, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट एरियाज। एक तो ये एविडेंसेज फ्रॉम इंक्वायरी टू ट्रायल, इंक्वायरी एंड ट्रायल दैट इज 272 till 299, फाइन, और दिस वन इज सेक्शन 300 till 327। अब देखो इसमें सारे सेक्शंस मैं डिस्कस नहीं करूँगा, मैं अलग से ये चैप्टर नहीं उठाऊँगा, व्हेन आई एम टीचिंग द रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स, तो एज एंड व्हेन आई कम अक्रॉस एनी ऑफ द दीज रिलेटेड सेक्शंस, सो आई विल बी पिकिंग द सेक्शन एंड आई विल बी डिस्कसिंग दैट, ठीक, 298 299 281, देर आर मेनी सच प्रोविजन विच विल बी कमिंग अक्रॉस वाइल वी आर डिस्कसिंग द रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स। उसी तरह से सेक्शन 300 एज इट इज़ वी हैव टू डिस्कस, सेक्शन 319 वी आर डिस्कसिंग, सेक्शन 320 वी आर डिस्कसिंग, सेक्शन 322 वी आर डिस्कसिंग, 23 वी आर डिस्कसिंग, 24 25 वी आर डिस्कसिंग, तो मोस्ट ऑफ दीज सेक्शंस विल बी कवर्ड, बट वॉट एवर इज लेफ्ट आउट यू विल हैव टू रीड देम, ठीक। उसके अलावा वी हैव गॉट अनसाउंड पर्सन, अब कोई व्यक्ति अनसाउंड है तो उसका ट्रायल कैसे होगा, अब इसमें दो सिचुएशन हो सकते हैं, ही वॉज अनसाउंड एट द टाइम ऑफ कमिटिंग द ऑफेंस, सो इन दैट केस यू विल थिंक ऑफ सेक्शन 84 IPC और नॉट, सो ही वॉज अनसाउंड एट द टाइम ऑफ कमिटिंग द ऑफेंस, तो दैट इज 84 IPC डिफेंस ऑफ अनसाउंडनेस, एंड इफ ही इज अनसाउंड एट द स्टेज ऑफ ट्रायल देन वॉट विल यू डू, अब मान लो वो अनसाउंड है और ट्रायल का एक बहुत इंपॉर्टेंट कार्डिनल प्रिंसिपल है that the trial shall be conducted, means evidences shall be recorded in the presence of the accused. If the accused is unsound, even if you bring him to the court and record evidences against him in his presence, will he be able to participate?
ही इज अनसाउंड. तो इधर एविडेंस रिकॉर्डिंग चल रहा है एंड ही इज स्माइलिंग अपॉन द अदर्स. सो ही इज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड. नो. सो इन दैट केस दैट विल बी एन इनइफेक्टिव ट्रायल. तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू नो वेदर ही इज एक्चुअली अनसाउंड और नॉट. फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू नो वेदर इज एक्चुअली अनसाउंड और नॉट. एंड वंस यू फाइंड दैट इज अनसाउंड देन यू विल हैव टू डेफर द ट्रायल. यू विल हैव टू डेफर द ट्रायल अनलेस ही बिकम्स अ साउंड माइंड. तो उसके लिए उसको मेंटल असाइलम में भेजोगे टू ऑब्टेन अ डॉक्टर सर्टिफिकेट वेदर ही इज अनसाउंड और नॉट. सो ऑल दोज काइंड्स ऑफ प्रोविजंस यू विल फाइंड रिलेटेड टू अनसाउंड पर्सन. नाउ आई विल नॉट बी मच इंटरेस्टेड इन डिस्कसिंग एवरीथिंग इन दिस बट सम डिस्कशन आई विल मेक. ये आपका कहाँ पे है 2328 ना टिल 339. लेकिन आपको इसको पढ़ना ज़रूर चाहिए बहुत अच्छे से क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग एरिया भी है ये. एंड आई विल ऑल्सो डिस्कस सम बेसिक पॉइंट्स ऑन दिस. उसके बाद यू हैव गॉट. अब मान लो कोई अक्यूज्ड है या विटनेस है ही इज इन जेल. अक्यूज या विटनेस है ही इज इन जेल. तो उस व्यक्ति को अब ट्रायल में पार्टिसिपेट करवाना है तो क्या करोगे? उसको डायरेक्ट समन तो भेज नहीं सकते, वो तो जेल के अंदर है. तो यू विल सेंड द समन्स टू द जेल सुपरिंटेंडेंट एंड थ्रू हिम ही विल बी प्रोड्यूस्ड बिफोर द कोर्ट. तो दिस इज 266 टिल 271. इसमें हर चीज़ इम्पॉर्टेंट नहीं है, एक सेक्शन इम्पॉर्टेंट है, दैट इज 267. दैट इज कॉल्ड प्रोडक्शन वारंट. दैट इज कॉल्ड प्रोडक्शन वारंट. ठीक है, प्रोडक्शन वारंट मतलब उसको प्रोड्यूस करो. तुम्हारे पास है कस्टडी में, तुम उसको प्रोड्यूस करो. सो दैट इज कॉल्ड प्रोडक्शन वारंट. तो एक पुलिस ऑफिसर किसी मैजिस्ट्रेट से प्रोडक्शन वारंट इशू करवाएगा. गो टू द जेल, शो इट टू द जेल सुपरिंटेंडेंट एंड जेल सुपरिंटेंडेंट विल हैंड हिम ओवर टू द पुलिस ऑफिसर. पुलिस ऑफिसर विल ब्रिंग हिम टू द कोर्ट ऑन द बेसिस ऑफ दैट प्रोडक्शन वारंट. ठीक, प्रोड्यूस करने का वारंट. वारंट भी बहुत तरह के होते हैं, वो भी आपको बताऊंगा. उसके अलावा बस लास्ट इसमें बच गया आपका जजमेंट. ट्रायल होगा तो जजमेंट भी तो होगा. तो जजमेंट के प्रोविजंस एज सच बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है ये, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हैं जो बहुत इम्पॉर्टेंट है. 353 टिल 365. इसमें आपका वो 357 ए विक्टिम कॉम्पनसेशन वगैरह, दीज एरियाज आर वेरी इम्पॉर्टेंट. तो ऑल द सेक्शंस आर नॉट इम्पॉर्टेंट. एक बार रीडिंग तो पीटी के लिए सारा करना पड़ेगा 2-3 बार, लेकिन दैट कॉम्पनसेशन विक्टिम कॉम्पनसेशन से रिलेटेड एरियाज आर इम्पॉर्टेंट बिकॉज दे ऑफन आस्क यू दैट क्वेश्चन इन द मेन्स और इन द पीटी में तो पूछ ही सकते हैं. इंटरव्यू में दे कैन स्टार्ट अ डिस्कशन अपॉन दैट. सो दिस इज अबाउट ट्रायल. ये आपका पूरा ट्रायल से रिलेटेड टॉपिक्स है. एंड देन पोस्ट ट्रायल में तो कुछ खास नहीं है. पोस्ट ट्रायल इज अपील. एट टाइम्स आप रिविजन भी डाल सकते हो उसमें. वैसे रिविजन तो मैंने ट्रायल के स्टेज में बता ही दिया आपको. एंड देन एग्जीक्यूशन. ठीक है, रिविजन मेनली इट इज एप्लीकेबल एट द ट्रायल स्टेज अगेंस्ट द ऑर्डर्स एंड ऑन. ठीक है, इसके अलावा एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है एंड दैट इज मेंटेनेंस. That is chapter 9, sections 125 till 128. ठीक है, और आपका अपील जो था दैट इज 372 टिल 394. रिविजन का आपको बता ही चुका हूँ, 397 टिल 405. लेकिन याद रखिएगा रिविजन ज़्यादा ट्रायल के बीच में ऑर्डर्स के खिलाफ होता है. एग्जीक्यूशन इज वट 413 टिल 435. इसमें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कुछ नहीं है. कम्यूटेशन ऑफ सेंटेंस एंड ऑल दोज थिंग्स आर देयर.
बट एक ब्रॉड रीडिंग ब्रॉड आइडिया ऑफ ऑल दिस सेक्शन शुड बी देयर. तो अब आप देखो सीपीसी तो कम ही है ना, सीपीसी से तो कम ही है ना, सीपीसी में तो पता नहीं कितने सारे सेक्शंस और रूल्स, कितने सेक्शंस हैं सीपीसी में, 158 और ऑर्डर्स कितने हैं 51 और सबसे बड़ा ऑर्डर कौन सा है 21 106 रूल्स और नेक्स्ट वन 41 37 रूल्स और नेक्स्ट वन 530 रूल्स. ठीक, तो यू हैव गॉट सो मेनी प्रोविजंस इन सीपीसी. सो वहाँ पे इट बिकम्स अ वेरी वास्ट सब्जेक्ट. कंपैरेटिवली दिस इज नैरोअर कंपैरेटिवली, बट यहाँ पे इंटरप्रिटेशंस काफ़ी हैं. लेकिन इसके बहुत सारे इंटरप्रिटेशंस के बराबर तो अकेला रेस जुडिकाटा का इंटरप्रिटेशन है उधर. ठीक, सो दैट वेज यू विल फाइंड दैट सीआरपीसी इज इक्वली इंटरेस्टिंग एंड इक्वली गुड एंड इनफैक्ट कुछ एरियाज में इट इज़ वेरी कॉम्प्लिकेटेड ऑल्सो. बट साइज के हिसाब से, साइज मतलब एक्सपैंस के हिसाब से सी आर पी सी इज लेस दैन सी पी सी. उसके अलावा देर आर सम मोर टॉपिक्स, इरेगुलरिटीज, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, डिस्पोजल ऑफ प्रॉपर्टी, समन्स, वारंट, प्रोक्लेमेशन एंड अटैचमेंट एट्सेट्रा. सो वो मैं आपको कल लिखवा दूंगा. सो दिस इज ब्रॉडली द टॉपिक्स ऑफ सी आर पी सी. अब कल जो एक दो चार टॉपिक्स बच गए वो आपको बता दूंगा. अब कल आपसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, आई एम एक्सपेक्टिंग फ्रॉम यू दैट टुमोरो इफ आई आस्क यू विच टॉपिक इज गिवन अंडर विच प्रोविजन्स, तो वो आप मुझे बता सको. तो करें कल सवाल जवाब. तो आपसे मैं पूछूंगा एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस कहाँ से कहाँ तक है, तो वो आप मुझे बता सको. ठीक, चैप्टर नंबर के साथ, और साथ में वी विल बी डिस्कसिंग द जुरिसप्रूडेंशियल एसेंस एंड द फ्लो चार्ट. पहले फ्लो चार्ट करेंगे, फिर वी विल गेट इन टू द जुरिसप्रूडेंशियल एसेंस ऑफ सी आर पी सी. सो वी मीट टुमारो सेम टाइम 10 o'clock.